अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। आज हम बना रहे हैं बर्गर की टिक्कियाँ, दूसरी वाली जो होती है अपना कीमे की। इसके लिए हमने ये एक प्याली चिकन लिया है और इसमें जो अज्जा जाएंगे, ये 2 हमने हरी मिर्च ली है, ये धनिया लिया है, ये 3 जो लहसुन के लिए हैं, ये 1 स्पून जो है मक्खन लिया है, ये 1 स्पून जो है क्रीम ली है हमने, और ये 1 स्पून जो है हमने मैदा लिया है, और 1 स्पून जो है हमने कॉर्नफ्लोर लिया है, और ये ऑरिगानो लीव है, ये भी ज़रा से जाएंगे, और ये चीज़ पाउडर है, ये भी ज़रा सा जाएगा। तो अब हम इन मसालों को थोड़ा सा पहले पीस लेते हैं, अपना ब्लेंड कर लेते हैं, फिर उसके बाद हम आगे का आपको बताएंगे। ये हमने पीस लिया है। अब हम इसमें जो है ये ½ टीस्पून लाल मिर्ची पाउडर, ये हल्दी ½ टी से भी कम, और ब्लैक पेपर ½ टी इसमें शामिल करेंगे। नमक हस्बे जायका है। अब हम इसे दोबारा मिक्स करेंगे। ये मिक्सचर हमारा जो है चिकन का तैयार हो गया है, हमने ब्लेंड कर लिया। अब ये सिर्फ 1 प्याज है जिसे हमने ब्लेंड कर लिया था। अब हम इसका पानी निचोड़ के इसमें शामिल करेंगे। तो मैं पहले इसका पानी निचोड़ लेती हूँ, फिर उसके बाद इसमें ये हमने प्याज का पानी जो है नितार लिया है। अब हम इसे मिक्स करेंगे इसके अंदर। ये हम इसकी टिक्कियाँ बना रहे हैं। बिल्कुल इक्वल शेप में ये बना के मैं रख रही हूँ यहाँ प्लेट में। जो हमने 1 प्याली कीमा लिया था, उसमें माशाल्लाह से 4 बर्गर की जो टिक्कियाँ हैं वो बन जाएंगी। और अभी हम इसकी सॉस भी तैयार करेंगे। पहले हम इन्हें फ्राई करने के लिए रख देते हैं, फिर आपको बताते हैं। ये बर्गर जो हैं दूसरे हैं, इसे भी बर्गर ही बोलेंगे। ये स्टॉव वाले, वो बन कबाब वाले बर्गर नहीं हैं, क्योंकि वो ऐसे नहीं बनते। उसमें ग्रीन चटनी, केचप वगैरह और प्याज और शामी कबाब उसके होते हैं, अपना कीमे और दाल के। तो वो भी हम आपको सिखाएंगे। ये हमने पहले अंडे में डिप किया है, और फिर ये हम ब्रेड क्रम्स लगाएंगे इसके ऊपर, और इसे हल्की आंच पे फ्राई होने के लिए रख देंगे। इसी तरीके से हम सारे जो टिक्कियाँ है इसी तरीके से हम करेंगे। तेल हमने रख दिया ऊपर फ्राई होने के लिए। ये भी बहुत मज़े के बनते हैं। अभी ये हमने दरमियानी आंच पे रख दिया है पकने के लिए। तो फिर उसके बाद हम आपको बताते हैं। ये देखें, हम टर्न कर रहे हैं इनको। ये हम धीमी आंच पे पका रहे हैं। अब हमने ये थोड़ा सा मेयोनीज लिया है, और ये जो है खीरा है जिसे हमने क्रश कर लिया है, और इसमें 1 हरी मिर्च है जो हमने क्रश कर ली है। ये हम इसमें डालेंगे। अब हम इसमें ये चिली सॉस है, ये बिल्कुल मतलब जो है ना
क्वार्टर टीस्पून के बराबर हम डालेंगे, क्योंकि जितनी हमारी सॉस बन रही है ये वाली, उस हिसाब से हम इसमें डालेंगे। और ये सोया सॉस है, सोया सॉस, ये भी थोड़ी सी डलेगी। और ये कैनोर की केचप है जो हम थोड़ी सी डाल रहे हैं इसमें, बस। और नमक शामिल करेंगे हम इसमें हस्बे जायका। अब हम इसे मिक्स करेंगे। ये हमने बंद जो है गरम कर लिए ज़रा ज़रा से ऑयल लगा के। अब हम इसके ऊपर मायूस लगा रहे हैं और अब हम ये एक बर्गर की टिक्किया ये रख रहे हैं। अब हम इस पे ये सॉस डालेंगे। अच्छा, आप इसमें जो चाहें डाल सकते हैं, खीरा टमाटर वगैरह जो भी डालना चाहें आप डाल सकते हैं। अगर आप चीज़ स्लाइस डालना चाहते हैं तो वो भी आप इसमें डाल सकते हैं। ये बर्गर हमारा तैयार है। ये देखें बड़ा मज़े का बना है। मैं आपको इसको कट करके दिखा देती हूँ, एक सेकंड। ये देखें बर्गर हमारा तैयार है। केचप के साथ आप मज़े से खाएं, बच्चों को भी खिलाएं। कोई स्पाइसी नहीं है, बिल्कुल नॉर्मल है और बहुत मज़े का है। बहुत ज़बरदस्त है बर्गर। जो बन कबाब है दूसरे वाले, वो भी हम आपको बनाना सिखाएंगे। अगर ये आपको हमारी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो आप हमारी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह।